हाय गाइस, खांसी की समस्या इस मौसम में आम बन गई है। ऐसी खांसी को आप जड़ से ख़त्म करने के लिए गल्फाड्रिल सिरप यूज कर सकते हैं। ये 100 ml की पैकिंग में आता है और 150 ml की पैकिंग में भी उपलब्ध है। ये आपकी गल्फा लेबोरेटरीज कंपनी के द्वारा बनाया गया उपलब्ध किया गया सिरप है और इसकी प्राइस है 128.50 रुपीज़। ये आपको मार्केट में समथिंग 100 रुपीज़ का आराम से मिल जाएगा। बहुत ही अच्छा सिरप है। इसको यूज करने के लिए आप पानी का सेवन न करें तो अच्छा होगा और ज़्यादा जानकारी के लिए आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह लेकर ही यूज कर सकते हैं। धन्यवाद।